आपण मोशी धरणावर आहोत या ठिकाणं एक मजूर जे आहे ते अतिशय चांगल्या रीतीने मासे धरून त्याची उपजीविका भागवत आहेत परंतु या ठिकाणं आज वेगळंच काही पाहायला मिळालं माशाचं येथे तुकडे करून त्याला वाळवलेलं आहे बघा आणि एवढे छान दिसतात ते तर दाखवतो पहा आता ते माशाचं आणि ते मग जेव्हा वेळेस गरज लागेल त्यावेळेस ते त्याची भाजी पण होत आहे आता आपण ते जेवण करत आहेत पण आता आपण त्यांच्याशी स्वतः संवाद साधूया ते कुठले आहेत किती दिवसापासून इथं काम करत आहेत आणि त्यांची उपजीविका कशा स्वरूपात भागत आहे आता सकाळीपासून त्यांनी मासेमारी केलेली आहे आणि ते आता पोटाची उपजीविका भागवत आहे थोडेसे जेवण करत आहे तर आपण चला तर आपण त्यांच्याशी संवाद साधू आज आपण मोशी धरणावर आलेलो होतो आणि मोशी धरणावर गोपाल वैद्य यांची भेट झाली गोपाल वैद्य हे मध्य प्रदेश आहेत परंतु या ठिकाणी रोजीरोटीसाठी ते या ठिकाणी आलेले आहेत गेले सहा वर्ष ते इथं काम करत आहेत परंतु बघा या थे ठिकाणं त्यांचे राहण्याचे घर इथंच आहे म्हणजे आपल्याला प्रश्न पडेल हे राहण्याचं घर आहे त्यांचे इथं हातुरू आहे पांघरून आहे त्यांचे जाळे तिथं पुढं आहेत तिथं चूल आहे तिथं ताट आहे आता त्यांचे इथं भांडे आहेत आणि विशेष म्हणजे त्यांनी जे बघा हे जे तुकडे तुकडे करून आपल्याला वाटेल वेगळं काहीतरी या ठिकाणी माश्याचे तुकडे आहेत ते आणि त्या माश्याचे तुकडे ते फार सुंदर रीतीने त्यांनी बनवलेले आहे ते वाळून वर्षभर बर खाण्याची त्यांची सुविधा आहे म्हणजे बोमलाप्रमाणे आहे बघा गरिबी नावाची झळ फार भयंकर आहे देश दोन विभागामध्ये आहे तो म्हणजे श्रीमंतांचा देश वेगळा बघा आपण आज गरिबांच्या देशात आहोत देश म्हणलं की दोन आहेत ते म्हणजे श्रीमंताचा देश वेगळा आणि गरिबीचा देश वेगळा इथं पोटाची भूक आणि पोटाची खळगी भरण्याकरता विविध प्रश्न हातात जीव घेऊन जी या ठिकाणी हे लोक का काम करत आहे आप निश्चितच या दुखाचं देशातील उधारेला हे पाहून त्यांच्यासाठी वेगळ्या स्वरूपाचं काम करता येईल का याचा ये प्रश्न प्रत्येकाला पडला पाहिजे हां नमस्कार आप मुझे बताइए आपका गाव कौन सा है हम रहने वाला बैतूल जिले का है अच्छा अपना गाव है पूंजी के पोस्ट स्वप्ना तहसील गढ़ांगरी और माँ माँ और पिताजी क्या कहते हैं मेरे पिताजी नहीं है माँ है. मा है और भाई लड़के हैं एक एक लड़का एक लड़की वो है। वो में घर पे। यहाँ कितने दिन हो गए आग आग, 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 तीन हफ्ता तो, दिन हैं हम आए यहाँ पे तीन हफ्ता हुआ तीसरा हफ्ता है मंगलवार तीन हफ्ता होगा पंद्रह दिन होगा इससे पहले कहा थे इससे पहले हम थे ये अमरावती के आगे जाम माना जामती है ना आ, कुरुम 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 में था आ, तो आप मौसी डैम में आप मछली पकड़ते हैं हाँ कितने कितने दिन में कितना मछली पकड़ते हैं उसका कोई ठिकाना नहीं है हमारा मजदूरी देखो कभी दस किलो भी मिल जाता अच्छा तो दो सौ रुपये पक जाता कभी बीस किलो मिल जाता तो चार उसका कोई ठिकाना नहीं कभी नहीं भी मिलता नहीं भी मिलता हाँ आपको कांटेक्ट विषय पे काम कर रहे हैं या आप खुद पकड़ में पकड़ रहे क्या? मतलब हम काम कर रहे हैं तो हम खुद मछली पकड़ रहे हैं इनका कांटेक्ट में ठेकेदार थे, लोग इन मछली इनको देना पड़ता है पकड़ के पकड़ के और आप हजरी पे है क्या किलो पे बेचते किलो पे हमको किलो पे देता कि, है इक्कीस किलो लेते हैं हमको चालीस रुपए किलो से देता है बड़ा मछली छोटा छोटा बच्ची देता है बीस बीस रुपए किलो पड़ता है छोटा हाँ। हाँ। और गांव को कब जाते हैं हम गांव को जब मन तब चला जाता एक महीना तो एक महीना डेढ़ महीना कोई पंद्रह दिन बाद ये तो है बैतूल पास में ये कितने लोग हैं आपके यहाँ पे आपके अभी तो ज्यादा नहीं है फिर भी है बीस पच्चीस लोग मुझे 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 जब से मैं आया हूँ तब से आप देख रहा हूँ इतना बड़ा ये धरण है मौसी धरण हाँ। मगर आप जो मछली पकड़ते हैं हाँ। और मछली पकड़ते समय आप खुद खाना बना रहे हैं और खुद यही खा रहे यहाँ ही सो रहे आपका घर यही है क्या अभी फिलहाल के लिए तो यही है यही घर है फिलहाल के लिए और जो बारिश आएगी तो बारिश यही रहते हैं बारिश आएगी तो इसमें ही रहेंगे और मछली पकड़ते समय भी इसमें मछली पकड़ते समय भी इसमें रहेंगे तो आपने मैंने महाराष्ट्र में पहली बार देखा है हाँ। ऐसा कुछ आप जो ये मछली काट के सफाई करके काट के यहाँ सुखा दिए है हाँ। तो इससे क्या करते हैं हाँ। इसको हम घर लेके जाएंगे अच्छा फिर खाएंगे घर लेके आराम से बना के साल भर में कुछ नहीं एक ये कितना दर कितना चेंज रहता है ये सुखाने के बाद तुम साल भर रख लो कुछ एक साल कुछ हाँ, नहीं होगा और एक साल बाद ये सुखा के एक साल रहता है एक साल में रहता है मगर ये सालना कैसे बनाते हैं इसको जब बनाते हैं तब गरम पानी से उबलना पड़ता है अच्छा उबलने का बाद जैसा मछली बनाते वैसा बनाना पड़ता है मछली का मछली बन जाता है बन जाता है और यहाँ बाकी के लोगों का कुछ तकलीफ नहीं क्या है नहीं नहीं कुछ अब इसमें ही रहते हैं इसमें ही खाते हैं तो एक अलग तरह का जीवन मैंने महाराष्ट्र में जब मैं आदिवासी समाज में जब काम करता हूँ तो अलग अलग तरह का उनका प्रश्न रहता है और प्रश्न उनका जब सुनता हूँ और उनके जब उनके लिए काम करता हूँ तो आज थोड़ा सा अलग सा जीवन मुझे देखने के लिए मिला मतलब जब भी जहाँ जाता हूँ वहाँ गरीबी और गरीबी में का जो देश है वो गरीबी में उनके बहुत बीमारी रहती है बहुत हालात के दिन निकलना पड़ता है वैसे ही आज एक कुटुंब को मिलने के लिए हमें हम आए थे और आज वो आप मौसी धरण मतलब महाराष्ट्र में अमरावती ज़िला है और अमरावती ज़िला में मौसी धरण है उस धरण में एक गरीब की पीड़ा क्या रहती है आप ये देख रहे हैं ये जो मछलियाँ पकड़ते हैं वो मछलियाँ पकड़ के अपना जीवन कैसा गुजारना है जब सालना सालने के लिए कुछ भी नहीं रहता है तो वो मछली काट के ये सुखा देते हैं और सुखा के उसका एक साल उसको रखते हैं और जब भी उनको सालना के लिए ये जाता है तब वो ये इससे मछली का सालना बना लेते हैं और आपको ही सबको ये देखना चाहिए गरीबी क्या रहती है जग में देश में हर तरह का इंसान अलग अलग का देखने को नहीं मिलता है मगर जब आप गरीब के पास जाएंगे तो गरीबी क्या रहती है वो देखने के लिए आपको मिलेगा और उनकी गरीबी कैसे तरह से उनको साथ देना चाहिए कैसे तरह से उनको उनकी गरीबी मिटाने के लिए आप मदद करेंगे इसके लिए इस आप हम सब मिलके उनको मदद करना चाहिए ये देखिए